الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان قال سبحانه وتعالى هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله معزز حضرين علم اہمیت دینی مدارس کی فضیلت علم کی حقیقت اور دینی مدارس کے کارنامے اس موضوع سے متعلق اتنی گرا قدر بات آپ حضرات نے سماعت فرما لی ہے کہ شاید آپ دسیوں اس عنوان سے منعقد ہونے والے جلسوں میں نہیں سن سکتے تھے, اس لیے اس وقت بہت زیادہ مزید لمبی گفتگو کی ضرورت محسوس نہیں ہوتی. چھوٹی سی بات یہ اب کرنا ہے کہ کروڑوں لوگوں میں سے کچھ محدود گنے چنے لوگ اس کار خیر کو انجام دینے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں, اور آپ کو معلوم ہے کہ جہاں کہیں کوئی خیر کا کام ہونے لگتا ہے تو عام طور پر اس میں کچھ رکاوٹیں پیدا ہوتی رہتی, اور اس کار خیر کو صحیح ڈنگ سے چلنے میں مسائل پیدا ہوتے رہتے ہیں. ہماری ذمہ داری ہوتی ہے کہ کار خیر اچھا کام جو ہو رہا ہے اس میں اولا تو ہم خود حصے دار بننا کے براہ راست ہمارے ذریعے سے یہ خیر وجود میں آئے, لیکن ہم اگر اس کی استطاعت صلاحیت استعداد نہیں رکھتے تو کم از کم اس کو اچھی نگاہوں سے دیکھنا, اس میں اپنی جو صلاحیت ہے اس کو صحیح رخ سے استعمال کرنا, اور جو اپنے سے تعاون ہو سکتا ہے اس کو انجام دینے کی کوشش کرنا چاہیے. اللہ پاک نے قرآن پاک میں فرمایا نیکی کے کاموں میں ایک دوسرے کی مدد کرو, تقوی کے کاموں میں ایک دوسرے کا تعاون کرو. اور جو برائی کے کام ہے اس میں تعاون مت کرو, گناہ کے جو کام ہے اس میں تعاون مت کرو. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لے کر آئے وہ دین دین حق ہے, اور اس کو تمام دینوں پر غالب کرنے کے لیے اللہ نے نبی علیہ السلام کو مبعوث فرمایا ہے. تو آپ کی بعثت کا جو مقصد بیان فرمایا گیا ہے قرآن پاک میں, مقاصد میں سے ایک مقصد اس آیت میں والذی ارسل رسولہ بالہدیٰ ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ, تمام دینوں پر غالب کرنے کے لیے. تو اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے ہمارے دن میں دو کام ہے, ایک دین حق میری زندگی میں غالب آ جائے, اور دوسرے ایسی کوششوں محنتوں کاموں میں میں لگوں کہ اوروں کے اندرون میں بھی یہ دین حق
का गलबा हो जाए। इसमें दूसरे पर जब हम काम करना चाहते हैं तो थोड़ी सी रुकावट हो सकती है, लेकिन हमारी अपने जिंदगी में अगर हम दीन दाखिल करना चाहें तो क्या रुकावट है। बहनें बड़ी तादाद में यहाँ जमा है, उनको और करना चाहिए कि अल्लाह का जो पसंदीदा दीन नबी अलैहिस्सलाम लेकर आए, मैं अगर उसे घर में अपनी जिंदगी में लाना चाहूं तो क्या रुकावट है। ऐसा तो नहीं है कि घर में मैं नमाज अदा करना चाहूं और कोई कानूनी तौर पर जुर्म करार दिया जाए, ऐसा तो नहीं है कि उसके लिए कोई सजा तजवीज की जाए। अगर मैं पर्दे में रहना चाहूं तो कानूनी एतबार से कोई रुकावट है। अगर मैं अल्लाह के अहकाम पर अमल करना चाहूं, मेरे अपने घर में मेरी अपनी जिंदगी में दीन के तालिब होने में क्या रुकावट है। जितने भाई जितने बहने यहाँ जमा है, इस मुबारक मस्तूद मौके पर यह इरादा करके जाएं कि दीन हक मेरी जिंदगी में तालिब होना, उसी चीज नहीं दिखना है। जिस जाविये से देखो, जिस रुख से देखो, दीन दिखना अखलाक में, मुआशरत में, मामलात में, इबादात में, फिक्रों में, तस्करों में दीन गालिब रहे, इससे बड़ी सआदत नहीं है कोई दूसरी। उससे बड़ा काम यही है करने का। दूसरे कोशिश करना चाहिए कि जो इस लाइन की कोशिशों में लगे हुए हैं उसमें मेरा तआवुन क्या हो सकता है। अच्छाई को तो आम करने की जद्दोजहद करना, खामी खराबी नजर आ जाए जहां तक हो सके उसे दबा देने की कोशिश करना। एक दुआ मिलती है, दुआओं में अल्लाह मैं ऐसे दोस्त से पनाह मांगता हूँ जिसकी आंखें मुझे देखती रहती हैं, जिसका दिल मेरी निगरानी करता रहता है, अगर अच्छाई देखता है तो तबाह देता है और बुराई देखता है तो उछाल देता है। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन खलीलिन मातिरिन अईनाहु तरयानी व कल्बुहु यरानी إن رأى حسنة دفنها وإن رأى سيئة نزعها. اللهم ایسے ساتھ رہنے والے اور بظاہر تعلق ظاہر کرنے والے سے پناہ مانگتا ہوں تو نگرانی میں لگا ہوا رہتا ہے، اچھائی دیکھا دبا دیتا، برائی دیکھا پھیلانا شروع کر دیتا۔ یہ ایک بیماری ہے موجودہ دور کی، ہزار بیماریوں میں سے خاص بیماری ہے جو اس دور میں دیکھنے میں آ رہی ہے۔ اس روگ سے اپنے آپ کو بچانا، حدیث میں آتا ہے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ کوئی خرابی دیکھو کسی کے اندرون میں تو اسے چھپا دو۔ من ستر مسلم سترہ اللہ، کسی مسلمان کی عیب کو چھپا دے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے عیبوں کو چھپا دیں گے۔ تو دوستو یہ برائیاں پہلے ہی بہت زیادہ پھیلی ہوئی ہیں، اب اس کو پھیلانے میں اپنے کو کوئی کردار ادا کرنا یہ بہت ہی خطرناک ہے۔ اس لیے اچھائی کے کاموں میں تعاون کرنا، اچھائی کو عام بننے کی جدوجہد پر فکر کرنا چاہیے۔ بہت غیر معمولی کام ہوتا ہے دینی مدارس میں بچوں کی دینی تعلیم کا، دینی تربیت کا، ان کے ذہنوں کو دین والا بنانے کا۔ ایک موٹی سی بات عام طور پر لوگوں کو ذہن میں رکھنا چاہیے کہ پوری مادی طاقتیں رکھنے والوں کو سب سے زیادہ فکر یہ دینی مدرسوں کی ہو رہی ہے۔ یہ کیا قصہ ہے آپ کے؟ پوری مادی طاقتیں رکھنے والے، جوہری ہتھیار رکھنے والے،
मुल्की इख्तदार रखने वाले, बेपना सरमाया रखने वाले, बेहिसाब वसाइल रखने वाले लोगों को सबसे ज्यादा फिक्र दामनगीर हो रही है कि ये दीनी मदरसों को बंद करने की या इनमें रुकावट डालने की फिक्र हो गई। क्या हिस्सा है उनको मालूम है कि असल काम यही लोगों का जो करने का काम है, जिसकी वजह से इंसान इंसान बनेगा, आदमी आदमी बनेगा, जिसकी वजह से अच्छाइयां फैलेंगी, भलाइयां फैलेंगी। आदमी में नेकी का जज्बा पैदा होगा, भलाई का अंसुर होगा, बुराइयां फैलाना चाहते हैं तो ऐसी सूरत में अब उनको सीधी सी बात यही है कि उनको ये देखना पड़ रहा है कि ये चीन के जज्बे की सप्लाई कहां से हो रही और हकीकी इल्म का चश्मा कहां से फूट रहा है। जहां से फूट रहा वो रास्ता बंद करना और जहां से जज्बा सप्लाई हो रहा उसको खत्म करना। इसी से कम अज कम अंदाजा उम्मत मुस्लिमा को लगाने लग जाइए कि दीन मदारिस कितना आगे निशान काम अंजाम दे रहे हैं। अन्ना इन लोगों के पास क्या है, बोरिए पे बैठ के पढ़ाते हैं, रोटी चटनी खाते हैं, सादा सा लिबास पहन लेते हैं, रहता उनके पास में कुछ भी नहीं है। एक मदरसे में आए थे चेकिंग करने के बाद इत्तला मिल गई थी तो दीन मदरसों में दहशतगर्द तैयार किए जाते हैं, देखने के वास्ते आ गए, तहकीक करने के वास्ते क्या क्या हथियार है देखें, जमातों में क्लासों में किताबों के सिवा कुछ नहीं मिला, पूरे मदरसे में ढूंढ लेके ही नहीं मिला। हो सकता है कि बावर्ची खाने में कुछ छुपा के रखे होंगे, बल्कि वहां जाके देंगे तो तरकारी काटने के वास्ते जो छुरी थी वो भी सही नहीं थी, उसके बावजूद बारात बदनाम करने के लिए बिल्कुल। आज कल तगीर हकीकत अब एक ये कैसा तगैर आया है बल्कि एक ख्याल लिखे हैं, हकीकत को बदल देना, उस पर काफी रोशनी आप हजरात में अभी उस पर काफी रोशनी डाली गई है जिसे आप हजरात ने समाप्त करवाया है। कदर कीजिए इस निजाम की हल और यकीन जानिए इस बात को कि आज हिंदुस्तान में जो मुसलमानों का थोड़ा बहुत इस्लाम से ताल्लुक है, अल्लाह रसूल से ताल्लुक है और मुसलमानों की शक्लें सूरतें कुछ ऐसी बनी हुई है कि देख के ये समझ में आता है कि इनको इस्लाम से वाबस्तगी है। बैरून मुल्क से एक साहब यहाँ एक इस्लामी कॉन्फ्रेंस में आए, वो ये समझे कि ये हिंदुस्तान है, यहाँ गैर मुस्लिमों की हुकूमत है, इस वजह से इसका नाम उन लोगों ने बिलादुल कुफार रख रखा है। तो वो ये समझे कि यहाँ अवल तो मुसलमान होंगे नहीं और होंगे भी तो बराए नाम होंगे, लेकिन जब आए वो कॉन्फ्रेंस में शरीक रहे और मुंतहा नजर तक इधर देखो रजा कथा बलिया दूसरा इस्लाम इस्लामियात उसके आसार देखे तो अपना तासुर जाहिर करते हैं। उन्होंने यू कहा, मैं तो ये समझता था कि शायद यहाँ कोई मुसलमान ही नहीं होगा और अगर होगा तो बराए नाम होगा, मगर यहाँ पहुंच के ऐसा मालूम हो रहा है कि मैं शायद किसी इस्लामी मुल्क में आ गया हूँ। ये जो आज अपने हिंदुस्तान में थोड़ा बहुत इस्लाम का जो असर है, आप यकीन जानिए कि इसके पीछे यही दीनी मदारिस और उलमाए रब्बानी की काविशों और मेहनतों का समरा है। अगर हम इसकी कदर करेंगे तो परवरदिगार आलम इस नेमत में इजाफा करते रहेंगे और अगर ऐसा हुआ कि हमने नाकदरी की तो फिर ऐसी सूरत में जाहिर है कि अल्लाह का जो निजाम है वो यही है कि नाकदरी की सूरत में परवरदिगार आलम नेमत को छीन लेते हैं। इसकी बिना पर मुआज़्ज़ज़ भाइयों मुआज़्ज़ज़ बहनों, आप इस निजाम तालीम को दीनी मदारिस को गनीमत जानते हुए बहुत कदर की निगाह से देखिए, जो अपने से तआवुन हो सकता है अपने को अंजाम देना चाहिए, कुछ नहीं तो कम से कम दुआएं खैर करते रहें, इस काम को अंजाम देने वालों को मोहब्बत की निगाह से देखें, रुकावटें तो अपनी तरफ से पैदा होना ही नहीं चाहिए। मशहूर है वो लतीफा हजरत मौलाना आखिर साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि किसी जगह
से वो किसी कंपनी वाले ने खुराक की खेगड़ों का ऑर्डर दिया, तो मुख्तलिफ मुल्कों को ऑर्डर दिए कि हर मुल्क से पूरे प्याज होते जाएंगे, करने के बाद ऊपर से पूरा प्याज करके चिट्ठी विट्ठी लगा के भी जाए। यहाँ अपने इस मुल्क को भी ऑर्डर आया था तो खुले ड्रम में भर के पैसे ही रखे, ढक्कन वक्कन कुछ नहीं, ऊपर से प्याज नहीं। वहां जब पहुंचा वो ड्रम तो लेने वाला बोला, नहीं हमारे आधार के हिसाब से पता नहीं मकदार बराबर है कि नहीं है, इस वजह से कि यह महफूज नहीं है, ऊपर से इसकी प्याज ही नहीं है, ढक्कन ही नहीं है। तो भेजने वाला बोला, कितने आदर दिए थे तुम, मिसाल के तौर पर 5,000 का आदर दिए थे, गिन के देख लो, बोला एक भी कमरा या तो वापस कर दो। यहाँ से लेके वहां तक सप्लाई हुई और यहाँ से लेके वहां तक ड्रम गया और यहाँ से वो पूरे एतमाद से बोल रहा कि एक भी कम रहा तो वापस कर देना मेरा माल, तुम गिन के देख लो पूरे है कि नहीं। कैसा बोल रहे था, बोले कि साहब ये हमारे केकड़े हैं, इनको इस सबक खूब याद है, वो ये कि एक भी बाहर निकलने के बाद तो ऊपर चढ़ा तो चार पकड़ के नीचे खींच देते, जाने देते नहीं। भाई दीन का काम अवल कर नहीं रहे हैं और अगर करते हैं तो रुकावटें पैदा करते रहते, जाहिर है कि कोई अच्छी चीज तो है नहीं। अच्छे कामों को करो, प्यारे परवरदिगार ने फरमाया ताबनु अनल बिर, नेकी के कामों में, सही के कामों में, भलाई के कामों में मदद करो एक दूसरे की, बुराई के कामों में मदद नहीं। ये इस इलाके में हजरत सूफी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फिर जेरे निगरानी यह मदरसा कायम हुआ और अल्लाह का शुक्र है बहुत आफियत के साथ में चल रहा है। बेशुमार बच्चे माशाल्लाह हाफिज कुरान बन गए हैं, बच्चियां तालीम पा रहे हैं और आलिमियत के कोर्स की तकमील हो रही है। और ये मदरसा भी कोई हमा वक्ती दारुल इकामे का नहीं है, शहरी मदरसा है, उसके बावजूद मदरसे का जो मेयार है उसको देखते हुए बहुत सारे मदारिस वाले हैरत करते हैं कि साहब शहरी मदरसा है उसके बावजूद इसका निजाम ऐसा कैसा है। ये सब दरअसल हमारे अकाबिर और बुजुर्गों की दुआओं और उनके फयूज और बरकात का असर है, आप इसको मामूली न समझें, अल्लाह का बहुत बड़ा दिया है, बहुत बड़ी देन है और इसके पीछे हमारे उलमा हजरात की मेहनतें और कोशिशें हैं, साथ इकराम की अगर से इसको बचाए और ज्यादा से ज्यादा इसको फरो काम नसीब फरमाए और इसकी जो जरूरतें हैं परवरदिगार आलम आफियत से उसकी तकमील फरमाए। अब तक भी मौला ताला के फजल ही से काम चलता रहा और आइंदा भी चलेगा तो उन्हीं के फजल से चलेगा, उन्हीं के बाजार पर भरोसा किए हुए इस काम का आगाज किया गया है। अब हमारी सआदत मंदी है कि मुझसे भी अगर कोई इस लाइन की खिदमत हो जाए तो मेरे लिए इससे ज्यादा खुश नसीबी की बात और कोई नहीं होगी। हर साथी को ये जज्बा अपने अंदरून में लेकर यहाँ पे जाना चाहिए। बस इसी पर अपने गुफ्तगू को खत्म कर रहा हूँ, वही तामील इरशाद में मैंने कुछ बातें अर्ज कर दी वरना जरूरत महसूस नहीं हो रही थी कि इतनी अच्छी और मुआसिर और बेहतरीन बात सामने आने के बाद मजीद कोई बात सुनाई जाकर उसके तासर को जाहिर किया जाए। हफ्ता